समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? मैं क्या करूं फिर, जॉब छोड़ दूं? वाह क्या सीन है, वाह क्या सीन है भाई। मजा आया, और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं। बड़ा हरामी हो बेटा। तुझे अक्ल है? तू क्या बोल रही है? चुप चुप हो जा, सातवीं फेल। चुप, एक शब्द नहीं बोल।